हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो आज अभी जो आपने वीडियो में देखा कि जो फायर ब्रिगेड के सपोर्ट के लिए हमने जो सिस्टम बनाई है वह सिस्टम हाइड्रोलिक पे बनाते हैं वैसे, लेकिन ये फुल इलेक्ट्रिक है। तो ये फुली इलेक्ट्रिक कैसे बनाई और उसकी जो वर्किंग है, तो वीडियो लास्ट तक देखिए, तभी आपको पूरा वीडियो के अंदर कैसे कैसे फिटिंग किया है और कैसे बनाए पूरा सब कुछ समझेगा। तो वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। मैं हूँ प्रमोद और आप देख रहे हैं समर्था टेक्निकल। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो गाइस ये फर्स्ट पार्ट था। सेकंड पार्ट में जो ऊपर का इलेक्ट्रिक हाइड्रोलिक सिस्टम है वो पूरा वर्क कैसे होता है उसका वीडियो रहेगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और बेल आइकन को ज़रूर दबाना। तो बाय बाय फ्रेंड, मिलते हैं अगले वीडियो में।